And today I'm so glad to participate in the book launching ceremony of Dr. Junaid and China Leads. And this book is and introduce to the audience, readers, about the China, not only its history, but also the development and the changes since the founding of New China. And it gives the readers a good opportunity to know more about China, about the development of China in recent years. So, and I appreciate his and great works, and do hope that more books like this can be written and to be published in Pakistan, and let more audience, more readers, and to learn China, understand China, and of course, and China, Pakistan, and are very close friends. We are all with the strategic cooperative partnership, and so. And we attach importance to the relations with Pakistan, and we hope that through our common efforts, some of our cooperations, the bilateral cooperation in the air field will be strengthened, and with the bilateral relations will be elevated to a new high. And the relations that are going in the right direction? Yes. And so we and the strong support of Pakistan government's efforts to develop the economy and to maintain the order, social and orders, and also fight against terrorism. And we hope that and cooperation with China and with other countries, Pakistan will be, and the economy will be developed and the social orders will be restored. देखिए सबसे पहली बात तो ये है कि जो इस किताब के बारे में है ये इनफैक्ट ये सिर्फ एक पढ़ने की किताब नहीं है किताब तो पढ़ने के लिए होती है लेकिन बहरहाल बात सिर्फ ये है कि ये किताब में जो लिखा है उस पर एग्जीक्यूशन की ज़रूरत है और एग्जीक्यूशन पब्लिक ने करना है हम हर चीज़ गवर्नमेंट पे डालते हैं ठीक है गवर्नमेंट का काम है सब कुछ करना बट हम अपने आप को इससे एग्जेम्प्ट नहीं कर सकते तो ये गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट है तो पीपल टू पीपल भी है जब हम इतनी प्रोग्रेस देख रहे हैं तो इस प्रोग्रेस कैसे हासिल हुई कि 49 में चाइना क्या था और उसके बाद भी क्या था और किस तरह से आगे बढ़ा और कितनी मेहनत की कौन नहीं जानता वो बच्चा जो आज की जनरेशन का है माओ ज़ेडुंग और चुएन लाई और ये इनके नाम लेता है तो क्यों इतने दे आर नोन इसलिए कि दे हैव डन समथिंग प्रैक्टिकली और टेंजिबल रिजल्ट्स आपके सामने है इसमें तो टेंजिबल रिजल्ट आपके सामने है तो बस वी हैव टू फॉलो दैट इन फैक्ट हमने करना क्या है मतलब जैसे आवाम के लिए आगे बढ़ना है अपने मुल्क में भी बात करनी है देखिए में देखते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर वो बनाएंगे जी एनर्जी क्राइसिस वो रिजॉल्व करेंगे पैसा उनका बैंक हमें देखे, देगा देखिए इसके बारे में मैं बताऊं आपको कि आपकी बात ये बिल्कुल सही है कि ये हमारी सोच है लेकिन बात ये है कि देखें वो सब कुछ पाकिस्तान के लिए है सब कुछ दूसरे कर रहे हैं पाकिस्तान के लिए लेकिन बात ये है कि इससे फ़ायदा उठाना ये पाकिस्तान की हुकूमत का ही काम है और ये सिर्फ पाकिस्तानी ही कर सकते हैं देखिए आपको कोई चीज़ अगर दी तो उसका फ़ायदा अगर आप नहीं उठा रहे वो चीज़ आपके पास पड़ी रहे तो फिर वो किस काम की है तो वो जिस खेत से मैसर ना हो देखा करोजी वाली बात है कि सी पैक आपके लिए है अब इससे फ़ायदा अगर आप उठाएंगे उठाने के लिए आपके पास इतनी बेशुमार चीज़ें हैं कि जो डायरेक्टली इससे कनेक्टेड नहीं है लेकिन आप सी पैक से इतना फ़ायदा उठा सकते हैं कि हम कहाँ के कहाँ पहुँच जाएँ बहुत सारे एवेन्यूज़ हैं ट्रांसशिपमेंट हम बना सकते हैं मीन लैंड वाटरवेज को डेवलप कर सकते हैं हम तो इससे कनेक्टेड जो चीज़ें हैं इससे जुड़ी हुई उन चीज़ों पे हमने अमल करके उसको एग्जीक्यूट करना है पूरा देखिए सो फार वी हैव लर्न सो मच अबाउट प्रोग्रेस एंड एवरीथिंग अबाउट बट द थिंग विच इज लैकिंग इज Practical execution of everything has to be done by people of Pakistan. So we cannot blame that we are not progressing. What we need to do, what we are listening, what we are reading. So this is what we need to do. In fact, so it's need to do by the people. It's need to do by the government, and it's need to do by everyone. Everyone who is listening. So how China has progressed, how Germany has progressed, and how many other countries have progressed. Those countries who You know, who came into existence after Pakistan, but they are much ahead of us. So why is that? Why we are lag behind?
because we have not done that thing practically. So we believe in listening, we believe in talking, and but we do not believe in doing practically. So what all we need is, now it's sufficient enough, we have to do something practically in tangible shape. That's it. And a few comments about the author's efforts with China. The efforts of author Dr. Junaid Ahmad is definitely, undoubtedly, without any shadow of doubt, are very much, but again, I'll say the same thing, it's reading of this book is highly motivational. It motivates you because it tells you how nations grow, and we need to follow what we have read in this book. So I can say the efforts are wonderful, but execution cannot be done by author. Execution has to be done by the readers. So we are readers, and we need to do all what is written by Dr. Junaid Ahmad. Thank you. Thank you so much. नहीं, बड़ी सीधी सी बात है. मैं तो basically एक researcher हूँ. जब मैंने research किया तो देखा ये तो सब they are little small little countries. इनकी तो कोई हैसियत नहीं है. I mean, अब UK अपने आप को क्या समझता है? ये UK या Germany, जैसे मैंने आपको steel का ही बताया कि स्टील वो चाइना 1100 मिलियन टन्स, नंबर टू इज़ इंडिया विद 100 मिलियन टन, कहाँ 11 कहाँ 1. उसके बाद जापान एट 90, साउथ कोरिया एट अबाउट 80, अमेरिका एट 70. जर्मनी इतना बड़ा अपने आप को चैम्पियन समझता है, उसकी तो 40-45 है. इंग्लैंड का क्या है, अबाउट 20 और सो. तो दीज आर पिग्मीज़ इन फ्रंट ऑफ चाइना. तो इसलिए इट इज़ नेसेसरी टू नाउ रिकग्नाइज. और चाइना क्योंकि अपने आप को अंडर प्ले करता है, वो हर चीज़ अपने आगे बताता नहीं है. तो आई थॉट इट वाज नाउ नेसेसरी, एंड इट इज़ द फर्स्ट बुक ऑफ इट्स टाइप जिसने ये सारी बात कही है. ठीक है सर, जरा उर्दू में बोलते हैं दोबारा. हमें बताइए कि ये खतरे गुरबत से भी चाइना ने अपने लोगों को बहुत निकाला. हमारे पास आज भी हाल ये 22% इंटरेस्ट पर चल रहे हैं, दुनिया भर से बुला रहे हैं, लेकिन मसाइल वैसे लगते हैं. एक आवाम की जो बात करनी है, आपने कहा कि गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट बातचीत है, दोस्ती है, मिलिट्री से दोस्ती, पब्लिक से भी दोस्ती करनी है, कैसे हो सकती है? नहीं, वो उसके लिए हमने उनको कुछ चीज़ें सजेस्ट की हैं. ये इनके मिजाज में नहीं है. तो मैं इनको ये समझा रहा हूँ कि हमें अगर पीपल टू पीपल दोस्ती करनी है, लोगों से दोस्ती करनी है, एक सिंपल सी एग्ज़ाम्पल दूंगा, उससे PTV को भी समझ में आ जाएगा कि हर थोड़े दिनों बाद एक वाक़ा पेश आता है, उसमें 3-4-5 चीनी मर जाते हैं. उसके बाद क्या होता है, एक ड्रिल होती है. प्रेसिडेंट साहब जाते हैं वो एम्बेसी के अंदर, और वो किताब में भी लिखते हैं और बड़ा अफसोस का इजहार भी करते हैं. प्राइम मिनिस्टर साहब भी यही करते हैं और कहते हैं हम मुसम्मम इरादा करते हैं, हम इनको पकड़ लेंगे और उनको सजा देंगे और ये होगा वो होगा. आज तक एक बंदा नहीं पकड़ा गया. ये टोटल ड्रामा होता है, कोई कुछ नहीं करता. बाजवा के ज़माने में एक दो डिवीज़न फ़ौज क्रिएट की गई थी. दो डिवीज़न फ़ौज इज़ 30,000 पीपल जिनको तनख्वाहें दी गई, और इनका काम ये था कि वो सिपेक को और चीनियों को सब को सेफ गार्ड करेंगे. सब भूल भाल गए हैं उसके बारे में, वो किधर गई. तो फिर मैंने कहा कि उसके बाद आप देखिए क्या होता है कि जब कोई मर जाता है तो उस दिन शाम को TV पे खबर चलती है, अगले दिन अखबार में एक सुर्खी भी आ जाती है, एक कॉलम दो कॉलम की सुर्खी आ जाती है. उसके बाद दूसरे दिन से सब लोग भूल जाते हैं. उसकी वजह यह है कि हमारे जर्नलिस्टों को कोई ताल्लुक नहीं है चीन के साथ. हमारे टेलीविज़न स्टेशनों को चीन के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि आपकी कोई हमदर्दी नहीं है और ना आपको कोई फीलिंग है. तो इंशाल्लाह हम ये प्रोग्राम, मैंने इनसे एग्री किया है कि हर महीने हम तकरीबन 50 जर्नलिस्टों को बुलाएं, चाइनीज़ कॉन्सुलेट में बुलाएं और उनको पढ़ाएं कि चीन है क्या और चीन से समझो, और ताकि ओवर अ पीरियड टाइम इसी तरीके से हम यूनिवर्सिटियों में जाएँ और वहाँ जाके प्रोफेसरों से दोस्ती करें, स्टूडेंट्स के साथ दोस्ती करें. वी हैव टू डू दिस. इसी तरीके से पाकिस्तानी बिजनेसमैनों को बुलाएं, जाएं नहीं बुलाएं. और अब फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री तो जरा मजाक ही होता है, हर बंदा तस्वीर खिंचवाने के चक्कर में. कराची चैम्बर में 18,000 दुकानदार बैठे हैं, कोई उसमें इंडस्ट्री थोड़ी है. तो वो तो पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल से बात करें, जहाँ पे 1 बिलियन रुपीज़ से कम की कोई कंपनी आई नहीं. तो बिकॉज मैं ये सारी चीज़ें खुद करता हूँ तो आई नो देम, कि ये इनके साथ ताल्लुक डेवलप करें. इस तरह से पार्लियामेंटेरियंस को बुलाएं, उनके पास जाएं नहीं, उनको बुलाएं और उनको भी समझाएं. तो ये एक प्रोसेस है जो काफ़ी सालों तक चलेगा, तो हो सकता है कि किसी को कुछ अकल आ जाए. सर, एंड हाउ डू यू शेयर ऑल दिस थॉट्स फॉर आवर
I say that we China has a lot to offer. A lot of countries have benefited from China greatly, but Pakistan has not. And Pakistan's benefit is very limited. It is because we as a country don't understand China. And we are too Americanized and too American agent kind of thing. Ke jiske andar Pakistani fauji, all the Pakistani generals, the Pakistani bureaucracy, the Pakistani judiciary, and the Pakistani media all take money from America, or this way or that way. And that book, very famous book, No Exit from Pakistan, it says very simply that the Pakistanis sell themselves for a very low price, for as low as a visit to United States or a scholarship for a son or a daughter. And they do this all the time. And not only he says, it is, and because they do this, so we have kept Pakistan in a managed destabilized position. It is America that destabilizes Pakistan all the time. And we have to realize this. We have to one day come up and say that enough is enough, and you have to stop. And that is what I am trying to tell Pakistan, that you have to join and link up with China, which is a lot better, lot better. It has already helped 144 countries. So there's a lot to say, but let's